चलो जैसे हम आप बात करते हैं ना, ऐसे ही अपन जानते हैं कि जानवर भी एक दूसरे से बात करते हैं। लेकिन उनकी अपनी अलग बोली होती है ना। चलो ठीक है, तो आज हम लोग देखते हैं कि जानवर कैसे बात करते हैं। तो सब बच्चे सीख के आए हैं कोई ना कोई जानवर की बोली। चलिए ठीक है, तो जिस भी पशु पक्षी की बोली बोलते बनती है तो बोल के बताएंगे, ठीक है। चलो। मैं कौवा की बोली बोल कर बताती। कां कां कां। मैं बंदर की बोल कर बताती। मैं कोयल की बोली बोल कर बताती हूँ। कू कू कू। मैं बकरी की बताती हूँ। बिल्ली की बोली बता रही। मैं कबूतर की बोली बोल कर बताता हूँ। गुडरगुम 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 गुडरगुम। मैं डक की बोली बोल कर बताता हूँ। क्वैक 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 क्वैक। मैं सांप की बोली बोल के बताता हूँ। मैं घोड़े की बोली बोल कर बताता हूँ। मैं डॉग की बोली बोल कर बताता हूँ। वाव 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 वाव। मैं मुर्गे की बोली बोल कर बताता हूँ। कुकड़ू कुकड़ू। और किसी से बनती है कोई और की बोली? यस सर। बताओ। मैं शेर की बोली बोल कर बताता हूँ। मैं गाय की बोली बोल कर बताता हूँ। अम्मा। मैं बफोलो की बोली बोल कर बताता हूँ। वैक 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 वैक। मैं चिड़ैया की बोली बोल बताता हूँ। ची चा ची ची। चलो बहुत अच्छे बच्चों, सबके लिए ताली बजाओ।